हेलो दोस्तों, हम हिरण का चित्र बनाएंगे। देखते जाना ड्राइंग को। हिरण की ड्राइंग बन रही है। इसे घुमा के काम बनाएंगे। दोस्तों, फिर यहाँ से इसको ऐसे घुमाते हुए हमें यहाँ लाना है। यहाँ से एक एंड लेना, फिर ऐसे घुमाना, फिर ऐसे घुमाते हुए हमें इधर करना है। फिर यहाँ से एक पेड़ अगला वाला और बनाएंगे। इसे घुमाया, फिर ये बन गया ना। जो एंड तक देखिए। ऐसे गोल गोल बनाना। एक ड्राइंग और बनाएंगे। कबूतर वाली ड्राइंग। मिलाना, फिर यह चिड़िया वाली ड्राइंग बनाएंगे। छोटी सी चिड़िया। क्यूट चिड़िया बन गई। इसे ड्रॉ करना है। चिड़िया मुर्गा वाली बनाएंगे। ड्राइंग दोस्तों।